वादा था टूट गया, निशान था उतर गया, दिल था भर गया, इंसान था बदल गया। कदर करना सीख लो, क्योंकि जिंदगी ना ही बार बार आती है और ना ही लोग। जब आपसे कोई मदद मांगे तो ये सोच लें कि उसने आपसे पहले अपने रब से मदद मांगी थी और रब ने उसे आपका पता दिया। गरूर, अगर कभी किसी चीज का गरूर आने लगे तो एक चक्कर कब्रिस्तान का लगा लिया करो, वहां आपसे भी बेहतर इंसान मिट्टी के नीचे दफन है। यकीन खाली दिल को भर देता है, बेयकीनी भरे दिल को खाली कर देती है। इंसान का सबसे बेहतरीन दोस्त अल्लाह ही है। बहुत जल्द मान भी जाता है, पुरानी बातें याद नहीं करवाता, अपने पास से कभी मायूस नहीं लौटाता। लोगों के ऐब से इस तरह गाफिल हो जाओ जैसे सोते वक्त तुम दुनिया से गाफिल हो जाते हो। अगर लोगों को इज्जत देना और माफ करना तुम्हारी कमजोरी है तो तुम दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान हो। अच्छे लोगों की कदर अक्सर बुरे लोगों के मिलने के बाद होती है। जब सारी दुनिया मुंह फेर लेती है तो उस वक्त भी अल्लाह आपके साथ होता है। बच्चा चाहे जितनी आहिस्ता आवाज से रोए, फौरन वो आवाज सोई हुई माँ को जगा देती है। तो ये कैसे मुमकिन है कि वो रब जिसे ना नींद आती है ना ऊँघ, और जो अपने बंदों से माँ से 17 गुना ज़्यादा प्यार करता है, अपने बंदे की आह पर उसकी फरियाद ना सुने, अपने बंदे की हाजत पूरी ना करे। अल्लाह से गिड़गिड़ाकर मांगने वाले बनो, हर मुश्किल आसान हो जाएगी। किसी को खुशी देना सदका है, मगर किसी को दुख देना वो कर्ज है जो आपको एक ना एक दिन ज़रूर मिलेगा किसी और के हाथों से। अल्लाह से डरो, तुम्हें गुनाहों के बावजूद भी अल्लाह की नेमतें मिल रही हैं। जो अल्लाह करता है अल्लाह करता है, अल्लाह जो करता है सही करता है। जब भी कोई माफ़ी मांगे तो उसे सिर्फ इस उम्मीद पर माफ़ कर दो कि मेरा रब भी मुझे क़यामत के रोज़ इसी तरह माफ़ फरमाएगा।